भाई इन्हों का नाम प्रेम सिंह है, ऐसे महल्ले के ने हैं शहजादा नगर के। और इन्हों तो 20 दिन पुराना बुखार, खांसी, शरीर दर्द तो एलर्जी के नाल सी ये बीमार बहुत ज़्यादा। और जिस दिन तुम इन्होंने घर आए और खुदा का धन्यवाद है कि इन्होंने प्रे की और खुदा ने इन्होंने आज़ाद किया उस बीमारी को। ठीक जी ना पूरी पूरी रात किन्ने दिन तो, एक दिन तो, 2 दिन तो, हफ्ते चो या 2 हफ्ते? 15 दिन हो गए। अच्छा, ते खांसी कितना दी होंदी सी? खांसी एकदम साफ हो गई पूरी पूरी रात है। रात फिर घटाना दवाइयां खानियां ले गए। अच्छा, ये फर्क पे तो मां दवा खानियां बच्चों ने ढाडियां दवा सभी दवा के आंदे हैं। हुण कितना जी? रात ते को दवा ने मार के मैनू चंगा कीता पाठा दियां दवा। तारीफ करो करते कौन करता? मैं बड़ी बारी अपने प्रचार दे विच चर्च दे विच दस चुकिया वा, जिहदे हत्थों छुटकारा ना ओहदे हत्थों होना वा भाई पैनी ही गुटन से। ऐ सीक्रेट है परमेश्वर का। जेड़े विश्वासी मार खा जाते हैं, विश्वासी की खा जाते हैं